एक कुत्ते के लिए एक महिला वकील ने 4 साल की कानूनी लड़ाई लड़ी। आखिर में उस बेजुबान को इंसाफ दिलाया। जानवर मार खाकर भी वफादार है और इंसान प्यार पाकर भी गद्दार। यह कहावत आज इस न्यूज के साथ मेल खाती है। आइए दोस्तों जानें पूरे मामले को। कोको नाम के कुत्ते को दिल्ली के एक एडवोकेट रिदमशील श्रीवास्तव ने दिलाया इंसाफ। मामला यह है कि 2020 में एक महिला ने अपने कुत्ते के लिए एफआईआर दर्ज कराया था। यह महिला ने अपने कुत्ते के ऊपर एक आदमी को एसिड डालते हुए देखा। एडवोकेट रिदमशील श्रीवास्तव ने एक कुत्ते के इंसाफ दिलाने के लिए 4 साल तक संघर्ष किया। यह इनकी महानता है और इन्होंने इंसानियत का एक अनोखा रूप लोगों के सामने प्रस्तुत किया।